हेलो नमस्ते। मेरा नाम है डॉक्टर समीर और मैं एक डेंटिस्ट हूँ। आज मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। आइज कैन नॉट सी वॉट माइंड डजंट नो। आँख वो बिल्कुल नहीं देख सकती है जो आपके दिमाग को पता ना हो। मेरा कहने का मतलब है कि हमारे मुंह में, दांतों में और मसूड़ों में इतनी सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन जस्ट बिकॉज हमें इसके बारे में नॉलेज नहीं होता है, इसकी वजह से हम उस चीज़ को देख नहीं सकते। इसका प्रॉब्लम ये होता है कि 35, 40 और इवन 45 की एज तक आते आते जब पेशेंट हमारे पास आते हैं डेंटल क्लिनिक में, तो उनके बहुत सारे दांतों में प्रॉब्लम हो चुकी होती है और तब वो कहते हैं कि काश हमें किसी ने ये पहले बता दिया होता तो हम इसकी और अच्छे से केयर लेते। तो आज का जो वीडियो है वो उसी चीज़ के बारे में है, आपको बताने के लिए कुछ ऐसी साइलेंट प्रॉब्लम्स है हमारे मुंह में कि जो हमें पता नहीं होती, जो हम डेली करते हैं और उसकी वजह से हमारे दांतों को बहुत डैमेज हो सकता है और आगे जाके सारे के सारे दांतों को रिप्लेस कराने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ऐसी एक प्रॉब्लम का नाम है ब्रुक्सिज्म। ब्रुक्सिज्म का मतलब है दांत से दांत घिसना। आप लोगों ने देखा होगा कई लोगों को रात को ऐसे दांत से दांत टकराने की साउंड आती है, आवाज़ आती है और ऐसी हैबिट होती है। अब ये जो लोग कर रहे हैं उनको पता भी नहीं होता है कि ये लोग ऐसा कर रहे हैं, या तो उनके पार्टनर या उनके फैमिली मेंबर्स कोई बता सकते हैं कि ऐसी कुछ हैबिट है। पहली चीज़, इसके कारण बहुत सारे हैं। सबसे लॉजिकल रीज़न तो है स्ट्रेस। दूसरा है कि दांतों से दांत जो बंद होते हैं वो सही तरीके से बंद नहीं होते हैं। और तीसरा है साइकोलॉजिकल फैक्टर्स। तो इसके रीजंस को साइड में रखते हैं, हम पहले फोकस करते हैं कि इस चीज़ से क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो रोज़ अगर आप रात को दांत से दांत आपके घिसते हैं तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आपके दांत बहुत छोटे हो जाते हैं। जो नॉर्मल उसकी हाइट होती है उससे करीबन आधे हो जाने के चांसेस है। उससे क्या प्रॉब्लम होता है, आपके जो ये मसल्स होते हैं, यहाँ के जो स्नायु होते हैं, उन सब में पेन होना शुरू हो जाता है। आपकी जो ये लिप लाइन होती है वो नीचे आ जाती है और आपके लुक में भी डिफरेंस आ जाता है। अब इस चीज़ का सॉल्यूशन है प्रिवेंशन। पहले से ही इस चीज़ को जान लिया जाए और उसको रोक लिया जाए। ट्रीटमेंट पॉसिबल है, लेकिन अगेन मैं सबसे ज़्यादा प्रिवेंशन में बिलीव करता हूँ। जितना ज़्यादा आप अपनी हेल्थ का मेंटेनेंस रखेंगे उतना ज़्यादा डेंटिस्ट के लिए भी बेनिफिट होगा, क्योंकि वो आपको अच्छे से ट्रीट कर पाएगा और लॉन्ग टर्म तक आपके दांतों को मेंटेन कर पाएगा। तो इसके लिए क्या करें? सबसे पहले तो आपको, अगर आप खुद को ऑब्जर्व कर पाए रात को सोते वक्त कि जब आप रात को दांत से दांत बंद करते हैं या दांत से दांत टकराते हैं आपको, तो सुबह क्या आपके मसल्स में पेन होता है जब सुबह उठते हैं तब? एक चीज़। दूसरी चीज़, आप अपने पार्टनर को पूछ सकते हैं, अपने फैमिली मेम्बर्स को पूछ सकते हैं कि जस्ट ऑब्जर्व कि मैं रात को कभी ऐसे करता हूँ कि नहीं करता हूँ। और तीसरी चीज़, अगर ऐसा आपने नोट डाउन किया कि मिरर में आपने देखा और आपके कई दांत में जो है दांत टूटने लगे हैं, थोड़े थोड़े चिप ऑफ होते हैं थोड़े थोड़े, तो फिर आपको तुरंत ही डेंटिस्ट के पास जाके बताना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। क्योंकि यंग एज में दांत टूटना नॉर्मल चीज़ नहीं है। इसका मीनिंग है कि कोई एबनॉर्मल फैक्टर्स है जो आपके दांतों के साथ हो रहा है। तो दांत नॉर्मल से कुछ भी आपको अलग लगे, टूटा हुआ, घिसा हुआ, शाइनी सी चीज़ लगे, या सेंसिटिविटी होनी शुरू हो, या मसल्स में दर्द होना शुरू हो, तो आपको तुरंत डेंटिस्ट के पास जाना चाहिए। इसकी ट्रीटमेंट इनिशियल स्टेज में बहुत इजी होती है। एक माउथ गार्ड करके चीज़ आती है जो हम सिलिकॉन का बनता है, वो बना के आपको पहनना होता है रात को, जिससे आपके दांत सेफ रह सके मैक्सिमम टाइम तक। तो ट्रीटमेंट बहुत इजी है, लेकिन सबसे मेन चीज़ है इसको डिटेक्ट करना, इसको जानना। और वो तभी हो पाएगा जब आप ये जानेंगे कि ऐसी चीज़ किसी को भी हो सकती है, आपको भी हो सकती है। तो आपको केयरफुली इसको ऑब्जर्व करना है, अपने फैमिली मेम्बर से पूछना है, और कहीं पे भी छोटा सा भी डाउट लगे, और इनफैक्ट मैं कहूँगा डाउट भी ना लगे तो एक रूटीन डेंटल चेकअप के हिसाब से आपको डेंटिस्ट के पास जाके इसको ज़रूर से चेक करवाना चाहिए। बिकॉज एट एनी डे प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। सो ब्रुक्सिज्म से बचने का या दांत की मैक्सिमम प्रॉब्लम से बचने का एक ही सॉल्यूशन है, रूटीन डेंटल चेकअप। तो आज अपना खुद का चेकअप करिए और डेंटिस्ट के पास ज़रूर जाइए और जान लीजिए एक बार, ताकि आप लंबे समय तक आपके दांतों का फ़ायदा ले सकें।